मैम आ गए। चलो मिन्ना लेट्स। हाँ जी मैम। चलो स्वाति लेट्स स्टार्ट। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग मैम। मैम आप भी अपना वीडियो ऑन कर लें प्लीज। स्वाति लेट्स स्टार्ट। आपकी आवाज नहीं आ रही स्वाति, यू हैव टू अनम्यूट योरसेल्फ। न्यूट्रिशन इजंट जस्ट अबाउट ईटिंग, इट्स अबाउट लर्निंग टू लिव। गुड मॉर्निंग ऑनरेबल प्रिंसिपल मैम, रिस्पेक्टेड टीचर एंड आवर वर्दी गेस्ट। आई स्वाति ऑफ बीएससी क्लिनिकल न्यूट्रिशन एंड डाइटेटिक्स फ्रॉम स्वरूप रानी गवर्नमेंट कॉलेज फॉर वुमेन अमृतसर वेलकम यू ऑल। It's a moment of great privilege and honor for me to introduce Madam Principal Ms. Jyoti Bala as the honorable chief guest. I request our respected principal ma'am to say few motivating words. Please ma'am. Good morning. Good morning. Thank you Swati. Good morning. Today, on the occasion that when we are celebrating National Nutrition Month, we need to clearly define what is nutrition and what is malnutrition. Malnutrition is undereating or overeating some of nutrients. As you all know, carbohydrates, fats, and proteins make up most of our diet. And unbalanced diet can lead to many ailments, and one of them is obesity. An obese person, as you all know, has an increased tendency to the hypertension, cardiac problems, diabetes, arthritis of spine, knee, and list is very long, which you students, with the help of your CND staff, will tell us in more detail. So what is Carry Home theme is that we should all take balanced diet. Lifestyle modification can go a long way in helping control on non-communicable diseases and to some extent communicable diseases as well. I would like to congratulate my home science department for organizing such an important online session, a need of the hour. So I will end with a slogan, Santulit Ahar, Swasth Jeevan Ka Adhar. Thank you. Over to Swati. Thank you. Swati, you need to unmute yourself. Swati, you need to unmute yourself. Thank you so much, ma'am. Your words inspire us all and also for giving us this opportunity to celebrate the occasion of National Nutrition Month 2021. Also, a big thank to our mentor and guide, Madam Nina Bhakta, for her continuous efforts and guidance. I also request Madam Nina Bhakta to say few motivating words. Good morning, everyone. As Madam has already told us how important nutrition is, today we are celebrating the Poshan Maah, that is of 2021, that is the National Nutrition Month. We all know that these days 95%. Of the people are not satisfied with their body image. What is body image? Body image is the creation of our media. If you remember the movies of the yesteryears, that is the 60s, the 70s, and the 80s, the figures of the heroines were never the zero figure. They looked more like the girl next door and they were healthy. Then came the 90s and the Indian girls like Sushmita Sen, Aishwarya Rai, Priyanka Chopra, they all were declared the winners of the major beauty pageants of the world, that is the Miss India and the Miss World and the Miss Universe. It was the invasion of the marketing strategies of the corporate world and to capture the vast Indian market. And they indeed did capture the huge Indian market.
nutrition became the softest target, and for that, first the psyche was created, and then tailor-made diets were advertised and floated all over the media, and we blindly followed them to achieve the zero figure that was presented by our beauty icons and the fashion industry, not realizing that this would affect our bodies adversely. Then came the Atkins diet, the South Beach diet, the Paleo diet, and then all of these diets had adverse effects on our body. No doubt these diets provide temporary weight loss, but on the rebound, you gain more weight. And these diets resulted in various deficiencies as you were working towards an unachievable goal. What was the result of that? The result was you became sad and anxiety ridden because you were never losing weight. You were like either losing or gaining, then losing, then gaining. So a yo-yo kind of effect was made. As weight loss is a very slow process, what you actually need to do is love yourself and not get easily influenced by social media. You should give yourself a 21-day challenge to change your eating habits. This would definitely affect your lifestyle and help you achieve a healthy, disease-free body. A healthy, well-developed, pleasant personality is far more effective compared with a haggard-looking zero figure. So the topic of today is quite relevant, and it relates to the rampant problem of the society, that is obesity. I now hand over to Swati to present our speaker of the day. Thank you, Swati. Thank you so much, ma'am, for awaiting us. We always keep that in our mind. National Nutrition Month serves as a checklist on how well we did last year and how we can make it better this year. It serves as a reminder that wealth in health is earned over time. Moving on, let's welcome our presenter for today, Shubhni Kaur from DSC Clinical Nutrition and Dietetics, who will talk about obesity and how to incentivize weight loss. It's a humble request, you all, please switch off your video and audio. Otherwise, we will remove you from the audio. Please put your question in the chat box. Over to you, Shubhni. Okay. Thank you, Swati, for your warm words. Hello, friends. Myself, Shubhni Kaur. I'm a student of Clinical Nutrition and Dietetics. Here, I come up with very interesting and most demanding topic of today's era, that is obesity. Do you know the word obesity derives from Latin word obesis? That means having eaten until fat. हम तब तक खाते हैं जब तक हम मोटे ना हो जाएं. And another fact is, this condition has been nearly tripled since 1975 worldwide. Can you guess what could be the reason behind that? The most prominent reason is the abrupt changes in a lifestyle. Thus, it is also known as lifestyle disorder. क्योंकि ये हमारे lifestyle के साथ related है, तो इसको ठीक करना, नहीं ठीक करना सब हमारे हाथ में. Let's begin with our journey then. कोई भी जर्नी की शुरुआत करने से पहले हमें अपना जो गोल है अपने माइंड में क्रिस्टल क्लियर कर लेना चाहिए. यहाँ पे हमारा गोल है टू अचीव गुड हेल्थ बोथ साइकोलॉजिकली एंड फिजिकली. एज यू कैन सी 7 पीस ऑफ ऑप्टिमल हेल्थ ऑन योर टैब्स. फर्स्ट इज डाइट. वी नीड टू कंज्यूम बैलेंस डाइट ऑन रेगुलर बेसिस. फॉर एग्जाम्पल, अगर हम प्रोटीन की बात करें, रेकमेंडेड डेली अलाउंस के अकॉर्डिंग हमें 1 ग्राम ऑफ प्रोटीन पर केजी बॉडी वेट लेना चाहिए. जैसे अगर किसी पर्सन का 60 केजी वेट है तो उसे 60 ग्राम ऑफ प्रोटीन चाहिए. बट हमारी इंडियन डाइट में हम हार्डली 30 to 35 ग्राम ऑफ प्रोटीन ले पाते. अब वो जो 25 to 30 का गैप रह गया उसका क्या? वो जो है वो विद पैसेज ऑफ टाइम एक डेफिशिएंसी बनता है. Then that deficiency lead to disease. Then we will see for doctor diagnose us. और अपने diagnosis के basis पे वो हमें medication provide करता है. Then फिर अगर
हम अपनी डाइट और मेडिकेशन प्रॉपरली नहीं लेते हैं, इट अल्टीमेटली लीड टू दैट इज लास्ट स्टेज डेथ. आइए अब बात करते हैं कुछ फैक्ट्स के बारे में जो कि वेट के बारे में है. फर्स्ट इज बॉडी वेट कॉन्स्टिट्यूएंट्स आर. सॉरी फॉर इंटरप्टिंग शुभनी, प्रेजेंटेशन शो नहीं हो रही. यस, आपकी प्रेजेंटेशन शो नहीं हो रही. प्लीज पिन हर, प्लीज पिन हर. स्वाति और शुभनी, आपकी प्रेजेंटेशन शो नहीं हो रही. Is it visible now? Yes, it's visible. Yes, it is visible. Okay. Let me start again. So, हम यहाँ पे बात कर रहे थे वेट के फैक्ट्स के बारे में. So, first is a body weight constituents are first water content, muscles, fat, bones, and lean body's mass. That is the mass of your body fluids, organs, cells, etc. अब आप सोच रहे होंगे कि हमें कैसे पता लगेगा हमारा टारगेट वेट क्या होना चाहिए. तो उसके लिए हम यहाँ पे एग्जांपल को देखते हैं. यहाँ पे एक मीडियम बिल्ड वुमन है जिसकी हाइट है 5 feet 5 inches. अब इसका आइडियल बॉडी वेट कैलकुलेट करने के लिए आइए चलते हैं हम टेबल की तरफ जो आपकी लेफ्ट हैंड साइड पे है. यहाँ पे एक मीडियम बिल्ड वुमन है जिसका वेट फॉर फर्स्ट 5 feet है 45 feet. अब जैसे जैसे इंचेस इंक्रीज होंगे, जैसे 1, 2, 3, और हर एक इंच का वेट जो है वो इक्वल टू है 2.3 केजी के साथ, तो वैसे वैसे ही हम 45 केजी में 2.3 का एडिशन करते जाएंगे. सो लेट्स कम बैक टू आवर एग्जांपल. यहाँ पे वेट एडिशन कितना होगा, यहाँ पे कितने इंचेस का इंक्रीज हुआ है, 5. तो अब हम 5 के साथ 2.3 को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा वेट एडिशन आ जाएगा 11.5 केजी. हेंस आयरन बॉडी वेट इज इक्वल टू 45 प्लस 11.5 इज इक्वल टू 56.5 केजी. ये आ गया उस वुमेन का आइडियल बॉडी वेट. ऐसे ही आप सब भी अपना कैलकुलेट कर सकते हैं. अब इस बॉडी वेट में अगर कोई भी फ्लक्चुएशन आती है, अगर ये कुछ भी इसमें गेन होता है, तो वो दो कैटेगरीज में डिमार्केट करेंगे. फर्स्ट इज ओवरवेट. अगर उस लेडी का जो बॉडी वेट है 10-20% ज्यादा होगा अपने आइडियल बॉडी वेट से, तो वो ओवरवेट कैटेगरी में आएगा. जैसे कि यहाँ पे अगर उसका एक्चुअल बॉडी वेट जो है वो 60.5 आ रहा है, बट आइडियल बॉडी वेट कितना आना चाहिए था 56.5. फ्लक्चुएशन कितनी आई, नियर अबाउट 5.65 केजीज की. ये है 10% ऑफ 56.5 केजीज का. तो ये किस कैटेगरी में आएगा, ओवरवेट. अब बात करते हैं ओबेसिटी की. अगर उसका जो वेट है 20% ज्यादा होगा उसके आइडियल बॉडी वेट से, तो वो बेस्टी में आएगा. जैसे यहाँ पे एग्जांपल है, वहां पे इसका वेट आ रहा है 66 केजी. आइडियल बॉडी वेट कितना आना चाहिए था 56.8. अब इसमें फ्लक्चुएशन कितनी आई, नियर अबाउट 11.3 केजीज की, जो के है 20% ऑफ 56.5 केजीज. और ये किसमें कैटेगराइज होगा, ओबीस कैटेगरी. अब हम फिर सोच रहे होंगे कि अब हमें कैसे पता लगेगा कि हम किस कैटेगरी में आ रहे हैं, हम अंडरवेट में आ रहे हैं, नॉर्मल में आ रहे हैं, ओवरवेट में आ रहे हैं, ओबीज में आ रहे हैं, कि क्या एक्सट्रीमली ओबीज में आ रहे हैं. इसको कैलकुलेट करने के लिए हमें बॉडी मास इंडेक्स को कैलकुलेट करना होगा, जिसका फॉर्मूला है बॉडी वेट इन केजेस अपॉन हाइट इन मीटर स्क्वायर. फॉर एग्जाम्पल, एक पर्सन है जिसका वेट 90 केजेस है, हाइट उसकी 1.7 मीटर है, तो उसका बीएमआई कितना होगा, 90/1.7 इन मीटर स्क्वायर इज इक्वल टू 31.1. अब आप इस बीएमआई को बीएमआई टेबल जो आपकी लेफ्ट हैंड साइड पे है उसके साथ कंपेयर कीजिए, तो ये ग्रेटर देन 30 है, दैट मींस ये ओबेस कैटेगरी में आएगा. अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे. अब एक क्वेश्चन अराइज हो रहा होगा आपके माइंड में, ठीक है हमें पता लग गया कि ये हमारा टारगेट बॉडी वेट होना चाहिए, इसे ऐसे कैलकुलेट करेंगे. बट इफ की अगर हम इस चीज को लेके कॉन्शियस ना हो, तो यहाँ पे हमारा एक करेक्टर है राशिद, जिसको लोग मोटू राम कहते हैं. ये भी बिल्कुल भी कॉन्शियस नहीं था अपने वेट गेन को लेके, बट आज की डेट में इसको ये सारी बीमारियां हैं. कोरोनरी हार्ट डिसीज इसको है, हाई बीपी इसको है, फैटी लिवर डिसीज इसको है, डायबिटीज इसको है. ये इन सब डिसीज की वजह से आज बहुत पेन पे है.
सो फ्रेंड्स, जब आप वेट लॉस करोगे तब भी आपको पेन को फेस करना पड़ेगा, बट डिसीजन यहाँ पे आपका होगा कि आपको ये वाली पेन जो मोटूराम ले रहा है ये चाहिए कि वेट लॉस वाली चाहिए, बिकॉज लाइफ आपकी है. अब इसके कारण क्या क्या है ओबेसिटी के? फर्स्ट इज जेनेटिक फैक्टर्स हो सकते हैं कि आपके पेरेंट्स जो है वो ओबीज है. सेकेंड, साइकोलॉजिकल, आप टेस्ट को प्रेफर करते हो ओवर हंगर. थर्ड, बिहेवियरल, जैसा हमारा आजकल का लाइफस्टाइल हो गया है, हम इतने फिजिकली इनएक्टिव होते जा रहे हैं कि हम सिर्फ इनपुट ही दे रहे हैं, आउटपुट हमारा कोई नहीं है, तो एक बहुत बड़ा कारण है ओबेसिटी का. फोर्थ, स्लो मेटाबॉलिज्म, हो सकता है कि आपकी जो बॉडी की वर्क एफिशिएंसी है बहुत स्लो हो. फिफ्थ, हम बहुत ज़्यादा हाई शुगरी फूड इनटेक कर रहे हैं, दैट इज वन ऑफ द बिगेस्ट कॉज ऑफ ओबेसिटी. नेक्स्ट, अब इस सब चीजों का सोल्यूशन क्या है? वी नीड टू फोकस ऑन फोर एरियाज जिसको हम एब्रीविएट कर सकते हैं नियर के साथ. एन फॉर न्यूट्रिशन, ई फॉर एक्सरसाइज, ए फॉर एटीट्यूड एंड आर फॉर रेस्ट. रेस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर क्योंकि हमारे बॉडी में वेयर एंड टेयर होता रहता है, तो उसको रिपेयर करने के लिए हमें 6 to 8 hours की रेस्ट बहुत कंपल्सरी है. अब पहले हम बात करते हैं एटीट्यूड की. हम कोई भी काम शुरू करने से पहले अपने आप को पहले प्रोग्राम करते हैं और उसी के बेसिस पे हम आगे अपनी जर्नी तय करते हैं. यहाँ पे हम अपने आप को प्रोग्राम कैसे करेंगे? पहला, हम अपनी बॉडी के बारे में जानेंगे जो हमने पिछली स्लाइड्स में जान लिया है. यहाँ पे हम अपना टारगेट बॉडी वेट रखेंगे. फॉर एग्जाम्पल, किसी का 20 kg टारगेट बॉडी वेट लूज करना है, उसके बेसिस पे हम डिसीजंस बनाएंगे. डिसीजंस हम शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म गोल्स में डिवाइड कर देंगे. जैसे अगर 20 kg है तो हम रख सकते हैं कि एक वीक में मेरे को 8 kg लूज करना है, तो मंथ में कितने हैं? 4 kg, और 5 months में आप नियर अबाउट 20 kg लूज कर सकते हो मे बी. और ऐसे करके आपको कॉन्फिडेंस भी मिलेगा कि आप कर सकते हो, आपके दिमाग में टारगेट रहेगा, और जो भी गोल डिसाइड करो उसके लिए आप पेशेंस हो. ये नहीं है कि हो सकता है कि एक दो वीक में किसी कारण आपका लूज ना हो सके, तो एकदम से जर्नी को बीच में क्विट मत करो. डिटर्मिंड रहो कि हो जाएगा, और दिमाग में ये एक बात जरूर रखना कि दिस इज द ओनली फेज जो एक टाइम के बाद निकल जाएगा और मेरे को एक हेल्दी बॉडी मिलने वाली है. अपने आप को डेली रिवॉर्ड्स दो. जैसे कि अगर एक्सरसाइज की बात करें तो अगर आप जंपिंग आपको अच्छी नहीं लगती, एक दिन आपने 500 जंपिंग कर ली तो आपको अच्छी नहीं लगती, तो अगले दिन आपका मन नहीं कर रहा जंपिंग का, तो उसको रिप्लेस कर दो किसी अच्छी जो आपको एक्सरसाइज अच्छी लगती है उसके साथ. देन डोंट कॉम्प्रोमाइज योर टेस्ट फैक्टर. अपने टेस्ट फैक्टर को कॉम्प्रोमाइज मत कीजिए. ऐसी कोई डाइट, ऐसी कोई मील अपने रेगुलर डाइट में ऐड मत कीजिए जो आप फॉलो पहले नहीं करते. देन वर्क विद योर फेवरेट्स. ऐसी चीजें रखें जो आपको अच्छी लगती हैं. फॉर एग्जाम्पल, आपको सैलड ऐड करना पड़ रहा है, वो सैलड ऑप्शन रखें जो आपको अच्छी लगती है. किसी को कैरेट अच्छी लगती है, कुकम्बर अच्छा लगता है, उस पर आप सीजनिंग डाल दो, वो और टेस्टी बन जाएगी, ऐसा आपका मन भी करेगा खाने को. सो ये अगर आप पॉइंट्स को फॉलो करेंगे तो आपकी जर्नी बहुत ईजी भी हो जाएगी, मजेदार भी होने वाली है. अब यहाँ पे है 4 tips टू कंट्रोल फूड इनटेक. हम पंजाबियों की बात करें तो हमें खाना बहुत अच्छा लगता है, और खाना ही नहीं अच्छा लगता है, ज्यादा खाना अच्छा लगता है. जैसे अगर हम पहले 2 रोटी खा रहे थे, तो अब अगर हमारे सामने पनीर आ गया तो कितनी खाओगे आप? 2 पे तो नहीं रहने वाले, आप एट मैक्स 4 पे तो जाने वाले हो. अब ये जो ओवर ईटिंग की हैबिट है हमें, ये एक बहुत बड़ा कारण है ओबेसिटी का. तो इसे कंट्रोल कैसे करें? पहला, आप कोशिश कीजिए कि आप एक स्पेसिफाइड टाइम्स में खाएं. जैसे अगर आपका ब्रेकफास्ट 8 to 9 के बीच में होना चाहिए तो वो होना चाहिए, ये नहीं कि वो स्किप हो जाए. जैसे हमारे घर में जो हमारी लेडीज हैं, मदर्स हैं, वो अपने काम को इतना प्रेफरेंस देती है कि वो अपने ब्रेकफास्ट को स्किप ज्यादातर कर जाती हैं, फिर सीधा लंच पे खाती हैं, तब फिर भूख ज्यादा लग जाती है, तो फिर हम ओवर ईटिंग भी ज्यादा कर जाते हैं. सो इस चीज का ध्यान रखिए. सेकेंड, ईट स्लोली, जो भी खाएं उसको अच्छे से चबा कर खाएं. अदर एक्टिविटीज, खाते खाने समय सिर्फ अपना फोकस जो है अपने खाने की तरफ दीजिए, दूसरी सारी एक्टिविटीज को साइड पे रख दीजिए, वो आप बाद में भी कर सकते हो. देन कंट्रोल योर पोर्शन साइज. अब ऐसा नहीं है कि आपको अपनी डाइट में कुछ अगर 2 की बजाय 1 चपाती पे आना है, अगर 2 खा रहे हो 2 ही खाओ, पर छोटी साइज की खाओ. अगर एक बड़ी कटोरी दाल सब्जी की खा रहे हो तो उसको कन्वर्ट कर दो छोटी कटोरी में.
सो अगर आप ये फोर पॉइंट्स को फॉलो करोगे देन आप अपने जर्नी में चेंजेस देखना शुरू कर दोगे आज से ही. देन अब बात करते हैं न्यूट्रिशन. As here written is, you don't have to eat less, but you have to reach right. अब वो right क्या है? We need to consume diet that is balanced in every aspect. Energy balance होनी चाहिए, protein balance amount में होना चाहिए, carbohydrate and fat सब balance amount में होना चाहिए. Second, ऐसा खाना खाना चाहिए जो हमें satiety provide करे, यानी कि एक feeling of fullness, हमें लंबे समय तक भूख ना लगे, ठीक है? क्योंकि जब हम अपने नॉर्मल मील्स खा जाते हैं उसमें हम जो बीच में इंटरवल्स होते हैं ना उसमें कुछ ना कुछ हमारा मन करता है खाने को, लेकिन अगर ऐसा खाना खाएंगे जो हमें फीलिंग ऑफ फुलनेस देगा तो वो नहीं होगा. थर्ड, हाइजीनिक खाना खाइए. ऐसा मत खाइए जो जिसमें बिल्कुल भी हाइजीन की तरफ से बिल्कुल भी पुअर हो. सो टेक केयर ऑफ दी थ्री स्टेप्स ऑल्सो. अब अवॉइड क्या करना है? आजकल जो फैशनेबल डाइट्स हैं, ठीक है, उनको अवॉइड कीजिए. फास्टिंग अननेसेसरी मत कीजिए. जंक फूड मत कंज्यूम कीजिए बिकॉज उसमें ट्रांस फैट होती है, हमारी बॉडी के लिए अच्छी नहीं होती है. अननेसेसरली वेट लॉस ड्रग्स मत लीजिए क्योंकि हमें नहीं पता वो हमारे बॉडी पे क्या क्या साइड इफेक्ट्स करने वाले हैं. अब एनर्जी सोर्सेज क्या क्या हैं? फर्स्ट, कार्बोहाइड्रेट्स. इससे हमें 55% एनर्जी मिलती है, 25% मिलती है प्रोटीन से, 10% मिलती है फैट से. अब कार्बोहाइड्रेट के सोर्सेज क्या क्या हैं? ये कहीं बाहर नहीं है फ्रेंड्स, आपके किचन में अवेलेबल है. और ये कार्बोहाइड्रेट दो चीजों में डिवाइड होता है. फर्स्ट इज कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट. इसमें आते हैं हमारे होल ग्रेन्स, फ्रूट्स जैसे एप्पल, ऑरेंज, पेयर, लेग्यूम्स में काले चने, राजमा आ गए, वेजिटेबल्स में ब्रोकली आ गई, कैरेट, रेडिश. इसका आप सैलेड बना लो, आप कुक करके खा लो. देन आ गए ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, स्पिनच आ गई, लेट्यूस आ गया. ये जो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है हमें इसलिए कंज्यूम करने चाहिए बिकॉज इनमें हाई फाइबर होता है, हमें फीलिंग ऑफ फुलनेस देता है. जैसे हमने पिछली स्लाइड में बात की तो हमें इनको प्रेफर करना चाहिए. हमें सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स को अपनी डाइट में से ओमिट कर देना चाहिए, जैसे कि शुगर एंड शुगर प्रोडक्ट्स, जूसेस एंड बेवरेजेस जो मार्केट में अवेलेबल हैं, रिफाइंड सीडर प्रोडक्ट, बिस्किट्स, मिठाई, केक्स, पेस्ट्रीज एक्सेट्रा. अब बात करते हैं फैट्स. बहुत लोगों के माइंड में एक मिथ है कि हमें फैट्स अगर पतले होना है तो फैट को बिल्कुल कट कर देना चाहिए. दैट्स नॉट ट्रू. हमें कैसी फैट्स खानी चाहिए? हमें हेल्दी फैट्स खानी चाहिए. और उसमें क्या आता है? वेजिटेबल ऑयल हमारे आगे, जैसे सरसों का तेल, सोयाबीन ऑयल, ग्राउंडनट एक्सेट्रा. नट्स एंड ऑयल सीड को कंज्यूम कीजिए. ओमिट क्या करना है? अनहेल्दी फैट जैसे कि ट्रांस फैट जो हमारे जंक फूड में होते हैं, इसको तो बिल्कुल ही कट डाउन कर देना है. बट यस, आप बटर और घी को किसी थोड़ी सी अमाउंट में खा सकते हो, ऐसा नहीं है कि इनको बिल्कुल ही ओमिट कर देना है. अब बात करते हैं प्रोटीन की. प्रोटीन एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है हमारी डाइट में, तो हमें इसको अच्छे से अपनी डाइट में एक रूटीन में लेना चाहिए. इसमें दो कैटेगरीज आती हैं, वेजिटेरियन एंड नॉन वेजिटेरियन. वेजिटेरियन में क्या ले सकते हैं? पल्सेस एंड लेग्यूम्स आ गई हमारी, पीनट्स आ गए, नट्स में एलमंड एंड कैशू, मिल्क पाउडर, कर्ड, बटर मिल्क, पनीर, टोफू, सोया मिल्क एक्सेट्रा. नॉन वेजिटेरियन में एग्स, फिश, चिकन. अब फ्रेंड्स, आपको जो अपनी प्लेट है वो खुद रेडी करनी है. और आपकी प्लेट में क्या क्या आना चाहिए? फ्रूट्स आने चाहिए. आपकी हाफ ऑफ द प्लेट जो है फ्रूट से भरी होनी चाहिए. होल फ्रूट्स कंज्यूम कीजिए. प्रोटीन की रूटीन जो है आप वेरी कर सकते हो, जैसे एक दिन कोई सोर्स ले लिया, नेक्स्ट डे कुछ और ले लिया. इससे आपको भी अच्छा लगेगा, एक ही खाएंगे तो आप बोर हो जाएंगे. वेजिटेबल्स में आपकी हाफ ऑफ द प्लेट जो है वेजिटेबल के साथ भरी होनी चाहिए. वेजिटेबल रूटीन को भी आप वेरी कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग. देन ग्रेन्स, जो हमने पहले भी बात कर ली है कि हमें होल ग्रेन्स कंज्यूम करने चाहिए, जैसे बाजरा, राई, रागी, ये स्तर पे हम इसकी रोटी बना के खा सकते हैं. बहुत सारे तरीके हैं जिससे हम इनको कंज्यूम कर सकते हैं. डेयरी प्रोडक्ट्स की बात करें तो हमें लो फैट डेयरी प्रोडक्ट्स पे शिफ्ट होना चाहिए. और हमें योगर्ट कंज्यूम करना चाहिए बिकॉज ये हमारे डाइजेशन के लिए भी अच्छा है. अब बात करते हैं एक्सरसाइज की. इनपुट तो हमें पता लग गया कि हमें कैसा खाना चाहिए, क्या खाना चाहिए. अब बात करते हैं आउटपुट की, कैलोरी बर्न. सबसे बढ़िया ऑप्शन होती है हिट कार्डियो. आपको अच्छे से कार्डियो एक्सरसाइजेस करनी चाहिए बिकॉज ये आपकी बहुत सारी कैलोरीज बर्न करती हैं.
इसमें आप रनिंग कर सकते हो, जॉगिंग स्किपिंग कर सकते हो, जंपिंग कर सकते हो. इसमें बहुत सारी ऑप्शंस होती हैं जंपिंग में, जैसे जंपिंग जैक्स हैं, हाई नीज हैं, बर्पीज हैं, बट किक्स हैं. सो बहुत सारी ऑप्शंस होती हैं. माउंटेन क्लाइंबर जो है आपके टमी फैट के लिए बहुत अच्छा है. देन स्ट्रेंथ ट्रेनिंग आ गई. स्क्वाट्स जो है आपके हिप फैट के लिए बर्न करने के लिए अच्छे होते हैं. प्लैंक जो आपकी कोर है उसको स्ट्रेंथनिंग के लिए अच्छे होते हैं, फैट लॉस भी करते हैं. लंजेस थाई फैट के लिए, पुशअप्स भी करनी चाहिए. गर्ल्स अगर कह रही हैं पुशअप नहीं करने तो आपको करने चाहिए आपकी स्ट्रेंथनिंग के लिए. क्रंचेस अगेन फैट लॉस के लिए. साइड प्लैंक जो आपकी साइड पे फैट आ जाती है ना उसके लिए आपको साइड प्लैंक्स करने चाहिए. अगर आप दोनों बोथ माइंड एंड सोल एंड योर बॉडी इसके लिए अगर आपको कुछ करना है तो योगा इज वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन. इसमें आपके पास बहुत सारे आसन आ जाते हैं. और वैसे अगर कुछ भी नहीं करना तो सूर्य नमस्कार इज द बेस्ट ऑप्शन. उसमें 12 आसन आते हैं तो आप उसको प्रेफर कीजिए. शुरुआत एक से कीजिए, देन उसके साथ आप इंक्रीज करते जाइए. उससे आपका स्टेमिना भी इंक्रीज होगा और आपका वेट लॉस भी होना शुरू हो जाएगा. अब मेन्यू कैसा होना चाहिए, यहाँ पे एक एग्जाम्पल है हमारे पास. अर्ली मॉर्निंग पे आप टी ले सकते हो ब्रेकफास्ट में, दलिया, पोहा, बॉयल्ड एग, चिया पुडिंग. मिड मॉर्निंग में टी ले सकते हो, कोई फ्रूट ले सकते हो जैसे वाटरमेलन. लंच में आप घिया करी, ड्राई कॉलीफ्लावर, प्लेन कर्ड, सैलड ले सकते हो, स्प्राउटेड दाल सैलड ले सकते हो. कोई मिसी रोटी बना लो जैसे यहाँ पे अनियन एंड कैबेज की रोटी है. मिड डे में आप टी कंज्यूम कर सकते हो. डिनर में चिकन, अगर कोई नॉन वेज है तो वो चिकन प्रेफर कर सकता है. अदरवाइज स्पिनेच, मसूर दाल, देन सैलेड. एंड अगर आप डिजर्ट कोई ले भी रहे हो तो प्रेफर कीजिए कि आप उसमें जो शुगर है वो मत डालिए, फ्रूट्स डालिए, वो नेचुरल स्वीटनर है. अब हमारे पास यहाँ पे एक रेसिपी है, एक हेल्दी रेसिपी है, चिया सीड पुडिंग, जो आप अपने घर में जरूर ट्राई कीजिए. सो प्लीज इसका वॉल्यूम इंक्रीज करें बेटे. हाफ कप ऑफ आमंड मिल्क फॉर अ फ्यू मिनट्स. द चिया सीड्स स्वेल फॉर्मिंग अ जेली लाइक टेक्सचर. देन फॉर लेयरिंग वी विल टेक अ सेपरेट बोल. I am adding half of my soaked chia seeds as the first layer, followed by layers of chopped fruits. I am adding 1 teaspoon of each apple, pear, kiwi, and pomegranate. Now, I am sprinkling 1 teaspoon of mixed seeds, that is, a mixture of pumpkin seeds, flax seeds, sunflower seeds, and watermelon seeds. These make our pudding more tastier and more nutrient dense. Then I am adding very little amount of honey for the added sweetness. And now I will repeat all the layers again. Spread the leftover soaked chia seeds followed by more layers of fruit. I am adding 2 teaspoons of each apple, pear, kiwi, and pomegranate. Now I am adding in it 1/2 cup of almond milk. Almond milk does not contain cholesterol or lactose and is low in saturated fat. Then I am sprinkling 2 teaspoons of mixed seeds over it, and at last sprinkle some chopped almonds, walnuts, and raisins. And your chia pudding is ready. Super easy, quick, nutrient dense, fiber rich, high quality protein rich, healthy weight loss breakfast dressing. Do try this. I hope कि आप सब घरों में इसको जरूर try कीजिएंगे, करेंगे. यहाँ पे हमारे पास ingredients हैं, आप इसका screenshot ले सकते हैं. So last में मैं यही कहूँगी कि choice is yours because life is yours. इस journey को शुरुआत करने से पहले अपने माइंड को बिल्कुल रेडी कीजिए, इसको क्विट मत कीजिए, मजेदार होने वाली है. सो ओवर टू यू स्वाति. थैंक
Thank you very much. Thank you, Shukrini. It was very knowledgeable. I can see a lot of questions in the chat box. Let's take them up. Yes, sure. So, the first question is, how can I reduce side, hip and thigh fat? Okay, so इसके लिए आप exercise जो है वो हम side planks की जैसे हम बात कर रहे थे side planks कर सकते हो and thigh fat के लिए सबसे अच्छे होते हैं lunges and hip fat के लिए squats, butt kicks होती हैं, burpees होती हैं, ये बहुत अच्छी option रहती है कि अगर आपको इन सब area पर focus करना है. Okay. Is it true that strength exercise bad for girls as it can make their body bulky? This is from my side. No, not at all. ये एक myth है कि क्योंकि हम देखते हैं कि जैसे लड़कों की body है जब वो workout करते हैं, weight lifting करते हैं तो उनकी body bulky हो जाती है. But ऐसा बिल्कुल नहीं होता है क्योंकि उनकी body में जो testosterone नाम का एक hormone होता है जिसकी वजह से उनकी muscle building इतनी ज़्यादा bulky होती है. वो हम गर्ल्स में नहीं होता इतना और ट्रेस अमाउंट में होता है. तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपकी बॉडी बल्की हो जाए. आप स्ट्रेंथ एक्सरसाइजेस को जरूर प्रेफर कीजिए. वो आपकी बॉडी को स्ट्रेंथन प्रोवाइड करेंगे और साथ में आपको वर्क एफिशिएंसी भी प्रोवाइड करेंगे. सो डू फॉलो देम. ओके, व्हाट इज द बेस्ट टाइम फॉर वर्कआउट? आप कोई भी टाइम प्रेफर कीजिए. ऐसा कुछ नहीं है कि आप मॉर्निंग में करना चाहो या फिर इवनिंग में. जो टाइम आपको अच्छा लगता है आप वो फॉलो कीजिए. हाँ, अगर वैसे कहा जाता है कि अगर कार्डियो एक्सरसाइज करनी है तो आप मॉर्निंग टाइम को प्रेफर कीजिए. ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ टू ब्रेक प्लेट्यू स्टेज. यस, यहाँ पे मैं प्लेट्यू को थोड़ा डिफाइन कर देती हूँ. मोस्ट ऑफ लोगों को इस स्टेज के बारे में नहीं पता होता. हम जब वेट लॉस जर्नी शुरू करते हैं तो हम शुरुआती दिनों में बहुत जल्दी जल्दी 5 to 6 केजीज लूज कर जाते हैं, लेकिन एक टाइम के बाद हमारा वेट लूज नहीं होता है और वहीं पे लोग क्विट कर देते हैं. सो उस चीज को ब्रेकआउट करने के लिए हमें कुछ ज्यादा नहीं करना है. बस हम हमारे अपने वर्कआउट रूटीन्स को थोड़ा बहुत चेंज कीजिए, अपनी डाइट नीड्स को चेंज कीजिए. जैसे अगर मैं अपनी बात करूँ, जब मैंने वेट लॉस किया था तो मेरे साथ भी ऐसा हुआ था. तो मैंने जैसे अगर मंडे ट्यूजडे वेनेसडे को चेस्ट लेग्स एंड टमी करती थी, तो मैंने उसको शिफ्ट कर दिया अपने थर्सडे फ्राइडे एंड सैटरडे के स्केड्यूल के साथ. तो वो एक विद इन अ मंथ वो प्लेटो स्टेज ब्रेक हो गया. सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज आर चिया सीड्स गुड फॉर वेट लॉस? व्हाई चिया सीड्स? हम चिया सीड्स पहले बात तो लेते क्यों हैं? बिकॉज ऑफ इट्स फाइबर कंटेंट. वो तो आपको मार्केट में भी मिल जाएगा. आप सैलड्स लीजिए, नेचुरल डाइट लीजिए. सो बेसिकली इसका कारण ये रहता है क्योंकि इसमें हाई फाइबर कंटेंट होता है, तो ये हमें फीलिंग ऑफ फुलनेस देता है. इसलिए आजकल लोग फैशन में इसको देखते देखते कंज्यूम करने लगते हैं. यस यू कैन, बट आपको फ्राइड परांठास नहीं लेने हैं. आप उसको कुक कीजिए और उसके ऊपर घी लगाकर खा सकते हैं. Okay. As a घी कितना घी लगा के खाया जा सकता है बेटा? मैम, आप छोटा जो चम्मच होता है हमारा टीस्पून वो लगा सकते हैं. So you have to mention over here that अगर आपने घी खाना है लगाना है तो इसको वेरी वेरी लाइटली यू स्प्रेड द घी. अदरवाइज पीपल यूजली द पेशेंट्स व्हाट दे डू इज दे वुड पुट अ स्पूनफुल ऑफ घी ऑन दैट दैट यू हैव मेंशनड इट कि आप ऊपर से लगा सकते हो. तो दे विल जस्ट पुट दैट ऑन द टॉप एंड नॉट फ्राइंग नहीं करेंगे तो ऊपर से डाल लेंगे. सो इट इज जस्ट वेरी स्पार्सली और वेरी लिटिल घी शुड बी स्प्रेड और बटर शुड बी स्प्रेड ऑन इट. Yes. Hello. Hi. Can I say something? Yes. Shivangi, welcome you. We welcome you to join us. Yeah. Thank you so much, ma'am. So, hi everybody. So, basically, as she rightly said, that parathas can be had for the patients and all of us, but the key is moderation. So moderation is very important. If we are saying that you can have paratha, you can put
ghee on it, and put butter on it, even if it is one teaspoon. But you need to see if that patient is, like, we have to see the whole in the evening, if he's going to have pizza or a samosa or something, then no. He cannot have paratha, this butter in the morning. So the whole day intake, is very, very important. So up to 30% of the total calories should go from the fat. So that has to be kept in mind when we plan a diet. So if the patient is asking or a client is asking us that can we have paratha, can we have ghee? So we have to ask what is the daily routine, what is the exercise, what is the other home activity. And if that goes well with it, then yes, we can give them. But keeping in mind that the rest of the fat intake should go from healthy fats and not the saturated ones. And also, the rightly said, chia seeds are a very good source of fiber. Also, it has very good omega 3 fats. So all the patients whom we have to restrict fats, we can put them in omega 3 so that the daily requirement of fats can be met up with. Thank you. Thank you, Shivangi. Thank you, Shivangi, for your input. Thank you, ma'am, for such a knowledgeable words. Are there any more questions, Swati? No, ma'am. Yes, ma'am, but we are running short of time. It is difficult to answer all the questions. So why don't you write the questions and you can WhatsApp the answers to them when we are finished with the seminar. Yes, ma'am, sure. You can write. Thank you, everyone, for being a supportive audience. Once again, we are thankful to Madam Principal and Ms. Dina Bagga for giving us this opportunity. So let me end with a reminder. If you truly want to enjoy life, remember that enjoyment comes from activity of the mind and exercise of the body. The two are forever united. Good day and eat healthy and exercise daily. And do not miss our session tomorrow on serials and pseudo serials. Thank you and goodbye.